अगर आप अपने स्मार्टफोन के अंदर ब्लूटूथ ईयरफोन यूज़ कर रहे हैं और उसके अंदर कोई साउंड का इशू आ रहा है, एक साइड में साउंड आ रही है या फिर लो साउंड का इशू आ रहा है, तो आप ये दो सेटिंग चेंज कर सकते हैं। तो आपको फोन सेटिंग के अंदर जाना है, यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन के अंदर जाना है। डेवलपर ऑप्शन कैसे ऑन करना है वो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है। अगर आप नहीं जानते तो एक बार गूगल में चेक कर सकते हैं, फिर टेक ब्लॉग मंत्रा के चैनल पर जाकर आप चेक कर सकते हैं, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे सर्च करना है आपको डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, इसको ओपन करना है। अगर ये ऑप्शन ऑन है तो इसको ऑफ करके देख सकते हैं, अगर ये ऑप्शन ऑफ है तो इसको एक बार ऑन करके देख सकते हैं। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन और मिलता है ऑडियो चैनल का, इसके ऊपर आप जाइए और इन ऑप्शन को ट्राई कर सकते हैं। मोनो और स्टीरियो में चेंज करके आप देख सकते हैं आपके साउंड की जो इशू है वो काफी हद तक सॉल्व हो जाएगी। और इसको करने के बाद अपने फोन को रिस्टार्ट करके एक बार जरूर ऑन करें।